अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है और जो मेरी आज की वीडियो है वो लालू के 10 नंबर संडे मार्केट की ये वीडियो है। आज मार्केट में रश भी है और डिस्टर्ब भी है, दोनों तरह से चल रही है मार्केट। कभी हटा रहे हैं और कभी लग रही है। चलते हैं और कैप्चर करते हैं आपको कुछ मज़ीद जो चीज़ें आई हुई हैं वो आपको दिखाएंगे और आखिर में आपको रिव्यू देंगे कि मार्केट कैसी रही, तो क्या चीज़ें मार्केट में ज़्यादा थी और किसकी डिमांड और किस तरह से जो है वो मार्केट चल रही है। तो चलते हैं वीडियो कैप्चर करते हैं। ये गिरेगा। ओके जी, गिरेल आए हुए हैं यहाँ पर। क्या क्या लाए हुए हैं? अलेक्जेंडर कितने महीने के हैं ये अलेक्जेंडर जो है तकरीबन 100 महीने का बच्चा है ये वाला, और ये वाला 3 महीने का हो गया है। ये खुद खाना स्टार्ट हो गया है। और ये गिरे का बच्चा तो जो मैंने सेल कर दिया अभी, सेल आउट कर दिया अभी। जी हाँ। कितने का दिया ये दे दिया 41 का। 41 का दिखाएं जरा इसको। अभी वो हाथ पे बैठे 41 बच्चे को 3 दिन का बच्चा है। ये इसके आगे बाबू बाबू समझ में आ रहा तो ले लो। अच्छा एक्टिव बच्चा है। ये देखिए बाबू, बोल रहा मिट्टू ठीक है। फीड कराई हुई है, देखिए कितने का दिया आपने? कितने का सेल आउट किया? ये 41 का दिया है। 41 का सेल आउट किया। और अलेक्जेंडर का उसके अंदर क्या करना है? रिंग डाला हुआ है आपने। बिल्कुल बच्चा हमारा ये वाली साइड खोलें। 33 ओके, पहाड़ी की कैरेट बोल रहे हैं। ये देखिए सारे ये 5 बच्चे एक ही माँ के हैं और ये नर है। मेल है। अच्छा, मेल फीमेल की क्या पहचान? सारे मेल पहचान क्या है? छोटा होता है, सिर्फ सर सर छोटा होता है, सर चौड़ा बड़ा होता है। ठीक है। क्या रेट बोल रहे हैं इसके? इसके रेट में बोल रहा हूँ 13,000 रुपये बच्चे के। और ये जो कवर्ड बच्चा है इसके रेट? और बच्चे के हैं 15,000 रुपये। 15,000 और 13,000। ठीक है जनाब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम क्या अस्सलाम। लाए हैं जनाब? ब्लू रिंग नेक, येलो रिंग नेक, वाइट रिंग नेक, क्रीमिनो, पहाड़ी, ग्रीन रिंग नेक। ओके, बिल्कुल नट टू सेल्फ है या होने के करीब है बिल्कुल। जी बिल्कुल, इसमें बाज सेल्फ के करीब हैं। और प्राइस क्या बोल रहे हैं? प्राइस जो है ब्लू के 13,000 रुपये है, वाइट 20,000 रुपये का, येलो 25,000 रुपये का है। येलो के रेट दफा और बढ़ गए जी सेल्फ में है करीब करीब। सेल्फ पे है और बहुत कम मार्केट में नजर आ रहा हाँ है। बिल्कुल, और ये local एक बच्चा breed है, ये देख रहे हैं आप, साइज़ भी देख रहे हैं उसका। और सारे बच्चे माशाल्लाह से एक्टिव हैं। बिल्कुल बाहर निकलने के लिए बेताब है। चलें आप इसको बंद कर दें, बिला वजह में जो है आप डिस्टर्ब हो रहे हैं। गाड़ी भी मिल जाएगा आपको। पहाड़ी की क्या प्राइस है और एज कितनी है? 3 महीने से ऊपर का बच्चा है, 15,000 रुपये फिक्स पड़ेगा। इसके गले में रस्सी पड़ी है, पहले आप इसकी रस्सी को निकाल लें। नहीं निकल गई। ठीक है, 1 मिनट में इसको कवर करता हूँ। येलो कितने का? ये तो 25,000 रुपये का फिक्स। 1 मिनट को सिर्फ बाजू फंसाओ, बाजू। ओके, पहाड़ी आप दिखा देते हैं तो बड़ा मुश्किल है भाई इसको तो। आप कह रहा था ये पहाड़ी है, 3 महीने के करीब 3 महीने से ऊपर का बच्चा है। ठीक है, इसी की प्राइस है 15,000 रुपये का ये पड़ेगा। बाकी सारे जो बच्चे हैं, छोटे जो बच्चे हैं वो 12,000 रुपये के हिसाब से पड़ेंगे। ये कितनी होगी छोटे बच्चों की? ये भी अराउंड तकरीबन 40 दिन के तो हो गए, 40-45 दिन के करीब करीब आ गए हैं वैसे। ठीक है। और ये रिंगनेक के बच्चे भी आपके पास? ग्रीन रिंग नेक बिल्कुल है। ये इसकी क्या प्राइस है? 4,500 रुपये का पड़ेगा। ये 2 बच्चे पड़े हैं अभी। 2 बच्चे हैं इसके भी। ठीक है, एक अच्छे और एक्टिव सारे बच्चे आपने देखे, रिंगनेक के भी और इसके भी। थैंक यू। दोस्त घर के पट्टे हैं आपके? जी सर, घर के पट्टे कितने महीने के होंगे? ये तकरीबन 8 से 9 महीने के हैं सर। 8 से 9 महीने के। क्या रेट बोल रहे हैं? सर ये फाइनल दे दूंगा 2,000 रुपये पट्ठों का पेयर। 2,000 रुपये पट्ठों का पेयर। और सारे लुटीनो है। और लबर अपने बड़ा पेयर कितने का बेचा है? लबट पेयर बड़ा सर अभी अवेलेबल नहीं है मेरे पास, तो मैं रेट कोट नहीं कर सकता आपको। ठीक है, ओके। और ये कॉमन बच्ची सारे ही घर के लग रहे हैं, छोटे बच्चे हैं ये। इनकी क्या प्राइस बोल रहे हैं? ये पट्ठे भी हैं, बड़े भी हैं। इनके बड़ों का पेयर जो है ना वो फाइनली हम दे रहे हैं 600 रुपये का। और पट्ठों का? पट्ठों का सर 500 रुपये का। 500 रुपये का। ठीक है जनाब। और ये आपके पास ये होगो स्प्लिट है या ब्लैक है? ये स्प्रिट के बच्चे हैं, 3 बच्चे स्प्रिट के हैं। बाकी ये एक मेरे पास ओग्रोमेट 3 पीस में। क्या रेट बोला इसके? फाइनल 1,800 रुपये सिंगल पीस? सिंगल पीस। इसमें फ्लावर नहीं है यार। 3 पीस में ना सर। ओके, ये ब्लैक फिल्म में आएगा। 1 होता है, 2 होता है, 3 होता है सर। ठीक है, ये ब्लैक फिल्म में आएगा। दोस्त कौन सी है गेट? ये है पर्शियन। पर्शियन मेल फीमेल है? ये है बिल्ली। फीमेल है, जी मादा है, बिल्ली। ओके, बच्चे अच्छे दिए इसने कुछ या कुछ? नहीं, ये फर्स्ट है। मतलब अभी यंग हुई है। क्या प्राइस बोल रहे हैं दोस्त? मैं इसके 3,000 रुपये बोल रहा हूँ, फाइनल दूंगा इसके 2,500 रुपये। 2,500 में फाइनल देंगे। अच्छी कलर में है जनाब। अटैक वगैरह तो नहीं करती, मारती वारती तो नहीं, नखून वगैरह पंजे वगैरह काट?
ठीक है जनाब। क्या बोल रहे हो सर? जी एक बहुत ही अच्छा दोस्त कौन सा है ये पर्शियन कहलाता है, ट्रिपल कोट। मेल है? मेल है, ट्रिपल कोट पर्शियन। ट्रिपल कोट बड़े साइज में है ये फुल साइज में। फुल साइज में जी है। सर। बहुत ही अच्छा। और कितने का है दोस्त जी? परचेज किया मैंने आपने? 3000 का परचेज किया। आपने परचेज किया है, ठीक है। 3000 का लिया है। बड़ा ही नाराज लग रहा है यार फेस से तो। ठीक है जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया यार आपका। काफी बड़े साइज में, जंबो साइज में। दोस्त कितने की बोल रहे हैं कैनेरी? ये 6500 का पेयर। और सिंगल मेल और फीमेल एज कितनी है इनकी? ये होंगे 6 महीने के तकरीबन, 5 से 6 माह। फीमेल कितने की और मेल कितने का अलग अलग? 2500 की फीमेल है, मेल 4000 रुपये का। ठीक है जनाब। अभी तो ये थोड़ी अपनी हाँ साइज गेन करेंगी। सही है, पट्ठों में अभी। बड़े पट्टे हैं ये। हाँ बड़े जवान पे। प्यारी की तारीफ है ये बिल्कुल। और कॉमन बजरी का रेट बोल रहे हैं दोस्त? इसमें कॉमन बजरी 500 रुपये जोड़ा है, अंडर साइज है वो 1500 का पेयर। ठीक है, 500 और 1500 रुपये। फर्स्ट ब्रीड के ये पेयर हैं बजरी में। ओके जी, सिल्वर जावा मार्केट से बिल्कुल ही ख़त्म हो गई है और इसके रेट मैं अभी ब्रेक नहीं करना चाह रहा है। आपको एक आध हफ्ते में जो है वो सब पता चलेगा। दोस्त क्या रेट बोल रहे हैं? 3000 रुपये। 3000 रुपये फाइनल बोल रहे हैं इसके रेट। ठीक है जनाब। जावा जो है वो आपको बताते हैं क्या सीन है जावा का। अच्छी जावा है, साफ सुथरी जावा है। ओके, वॉलेट का पेयर। दोस्त क्या रेट बोल रहे हैं वॉलेट के? इसके 4000 रुपये। 4000 रुपये बोल रहे हैं इसके रेट के। और नीचे जो है आपके पास ठीक है, ये भी वॉयलेट का पट्ठा है। पट्ठा है ये तो वॉलेट का जी। और ये ब्लैक मास्टर्ड है। पट्ठे हैं ये ओलिफ है जी, ये पट्टे हैं। एक वॉलेट में दाना है। इनकी क्या रेट बोल रहे हैं? इनके बोल रहा हूँ 2000 रुपये। ठीक है। और कॉमन बजरी के आपके पास क्या रेट है? बजरी क्रिस्टेड के हैं ये 500 रुपये। क्रिस्टल बजरी आपके पास है। और टफ रेट में आएंगे दोस्त ये? टफ में, हाँ। क्या रेट बोल रहे हैं? 500 रुपये। ओके, पट्ठे हैं ये लेकिन साफ़ सुथरे हैं, साइज़ में अच्छे हैं। ठीक है जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। कौन कौन से कॉकटेल हैं आपके पास? भैया इनो है, क्रीम है, ये पेयर है, ये वाला क्रीम का और इसका वाइट फेस का पेयर है। ठीक है। और ये दोनों चारकोल के लाएगा ये? चारकोल या वाइट फेस कह लें। ठीक है। और ये इनो के दोनों नर हैं। रेड आइज में, ब्लैक में? रेड है। रेड आई में। क्या प्राइस बोल रहे हैं मेलों के दोनों के? 7000 रुपये। और एज कितनी होगी इनकी? इनकी एज है तकरीबन 1 साल है। 1 साल की। और क्रीम का जो जोड़ा लगा हुआ है इससे क्या प्राइस है? इसके 3000 रुपये। 3000 रुपये। ओके, और आपके पास यहाँ केस्टेड बजरी हैं कुछ, इनके क्या प्राइस बोल रहे हैं? इनके 1000 रुपये पर पीस हैं। पर पीस। ओके। भी होगा तो टीसी भी में कौन सा है आपके पास? ये वाला टीसी भी है। ओके, अच्छा टीसी पे अलग है, होगोर में अलग है। ठीक है, मैं समझा टीसी भी होगोर में आपके पास क्या दाना है। ये होगोर नहीं खिलाएगा, ये बैकफिल खिलाएगा? नहीं, ये है होगो तो ये सिंगल फ्लावर है। सिंगल फ्लावर में, ऐसे फ्लावर डिस्टर्ब फ्लावर खिलाएगा। जी। क्या प्राइस है सिंगल मेल के ग्रीन के? 800 रुपये। 800 रुपये सिंगल मेल के। ठीक है जनाब। और कॉमन बजरी के क्या रेट बोले आप? 500 रुपये पेयर के। 500 रुपये ईच पेयर। ठीक है जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ये रिंग नेक के 2 मेल हैं, दोनों मेल हैं। बड़े मेल हैं ब्रीड के लिए। इसके आपको दो ये टॉकिंग पे है या सिर्फ ब्रीड के लिए है ये? हल्का फुल्का टोकिंग करता है, हल्का फुल्का। हाँ, एक वो पीटर वाला जो है। हाँ, वैसे ब्रीड के लिए है ये ब्रीड के लिए है। क्या प्राइस बोले इसकी? एक जो है ना जो टोकिंग करता है वो 10,000 का, बाकी वो वाला जो है ना हम 7,000 का। एज कितनी होगी इनकी? एक जो टोकिंग कर रहा है ना वो भी 10 महीने का, वो वाला जो है ना 1.5 साल का। यार इनकी कंटी आ गई, 10 महीने में कंटी आ जाती है? हाँ, कंटी आई थी, हल्की हल्की सी कंटी आई थी। ब्रीड के लिए रेडी है ये? हाँ, ब्रीड के लिए रेडी है दूसरा वाला। ठीक है जनाब। 18 महीने का एक मेल है और ठीक है। बहरहाल इतनी छोटी उम्र में ब्रीड नहीं करते जितनी में ये कह रहे हैं कि 12 महीने में। ये बड़ी एज के हैं, इतनी एज में इनकी कंटी भी नहीं आती है। ओके जी, कुछ दाने यहाँ पर अच्छे नजर आए। दोस्त ये टीसीबी अंडर साइज में या किंग साइज में? किंग में। क्या रेट बोल रहे हैं इसके? फीमेल है ये? फीमेल है, पेयर है पूरा ये। अच्छा, ये वाला इसका मेल है, ये वाला। हाँ। ठीक है, क्या रेट बोल रहे हैं भाई इसके? पेयर के 6000 रुपये। 6000 रुपये। ये होगो में थोड़ा सा दाना सही नहीं है, ये इसको छोड़ देते हैं। और ये दाना परफेक्ट है। ये दाना फीमेल, ये मादी है। इसके रेट क्या बोल रहे हैं? एग्जीबिशन है इसके, खाली मादी के 4000 एग्जीबिशन सिंगल मादी के। ओके, और यहाँ पर आपके पास टीसीबी किस रेट में है? होगो की स्प्लिट है।
पोगो पे वर्किंग कर रहा था भाई, बता रहा था। क्या प्राइस बोले इसकी? पेयर के 7,000 रुपये। सिंगल पेयर के 7,000 रुपये। और यहाँ पर आपके पास है ये ब्लैक आई में, एक रेड आई में, एक रेड आई। पेयर बना हुआ है। हाँ पेयर लगा हुआ है। क्या प्राइस बोल रहे हैं इसकी? दोनों के 11,000 रुपये। और ये बिलू के दाने जो एक पट्टा लग रहा है इसमें से, नहीं वो ओके लाइट कलर में है वो। हाँ। क्या प्राइस है इसकी? 2500 रुपये। 2500 रुपये इसके बोल रहे हैं। ये दाने इनके बहुत सॉफ्ट लग रहे हैं इसके अंदर। और लोडिनो का सिंगल बेल, आज लोडिनो का रेट क्या था यार? आज रोडिनो 2200 चला है बड़ा जाल पे। और जाल बिलू? में। बिलू 1400। और बजरी छोटा बड़ा? छोटा 350, बड़ा 450। फीचर के छोटे और बड़े? फीचर के 800, 1000। जाल के रेट बता रहे हैं आप ये सारे। और लबर्स पट्टा और बड़ा, लबर्स के रेट अच्छे हो गए? लबड़ आज उठाया नहीं है। उठाया नहीं आज। ओके। और कॉकटेल? कोकिल गिरे ही उठाया 2000 रुपये उठाया। और क्रीम? क्रीम 2000 रुपये। क्रीम भी 2000 का उठाया है। ठीक है जनाब। और जावा का यार क्या सीन है? और डब का? जावा बिक रहा है सिल्वर 2000। सिल्वर 2000 का जाल रेट। और डब? डब 1200। सिल्वर डब, कॉमन डब। ठीक है जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ओके जी, बहुत ही अच्छे कलर में जो है वो सारे बज रही हैं इसके अंदर। डबल इसमें क्रेस्ट में भी है। और दोस्त इनके क्या रेट बोल रहे हैं? इनके 2500 रुपये पेयर। 2500 रुपये। अंडर साइज़ के लाएंगे या जी। कॉमन साइज़? माटी होबो की स्प्लिट है और नर जो है दो कॉमन है, साइज़ बड़े हैं। ठीक है जनाब। फीमेल का साइज़ बहुत बड़ा है, फ्लावर सही नहीं है लेकिन साइज़ बहुत अच्छा है इसका। अगर ब्लड लाइन मेल की स्ट्रॉन्ग होगी तो ये बहुत अच्छी कलर भी करेगा और साइज़ भी करेगा। ये आपके पास रिंग नेक है दोस्त, लोकल ब्रीड है ये? जी लोकल सेटअप कहाँ पर है आपका? हमारा बंस रोड की तरफ है। बंस रोड पे है। ओके, क्या प्राइस बोले हैं दोस्त इसकी? ये 4000 रुपये का बच्चा रिंग है। नेक के पट्टे हैं। ये रिंग नेक के बच्चे हैं, ये 35। अच्छा एक बात बताइए, ब्रीड पहली आई है या सेकंड ब्रीड? नहीं है हमारे पास तो सेकंड आ चुकी है, अब लेट ही आई है इस दफ़ा ना, ब्रीड थोड़ा इशू है। अच्छा, इससे रिंग नेक के लिए बहुत सारे दोस्त परेशान हैं। आप थोड़ा ये बताएंगे कि अब तक इसकी ब्रीड चलती है? ब्रीड तो इसकी समझ लें कि ये जाएगी, अभी टाइम है, अभी जून तक इसकी जो है इसमें वो जून बच्चे जुलाई होंगे। भी जाएगी इंशाल्लाह मिल जाएंगे। इस टाइप के बच्चे जो है आपको जून जुलाई में भी मिल जाएंगे। और इनकी पूरी रियल ब्रीड आती है, लेट तक रहती है। उसका क्या रेट बोला दोस्त? ये बड़ा है, सेल्फ फीड का बच्चा है ये बड़ा। इसकी क्या रेट है? ये 25,000 रुपये का देंगे सिंगल पीस। और इनके आपने क्या रेट बोला? 1000 रुपये का रेट है। इसमें बड़े का रेट है, इसके अलावा घर से भी मिल जाएंगे, बाकी हम बड़ी वैरायटी घर से लेके नहीं आए। एक ही रेट है, ये बड़ा छोटा हमारे लिए एक ही काउंट। ठीक है, एक ही काउंट होता है। ठीक है जनाब। ग्रे वगैरह के बच्चे पड़े हुए हैं, रिंग नेक बिलू वगैरह भी पड़े हुए हैं, बट वो यहाँ लेके नहीं आए, कंडीशन नहीं है मार्केट की लाने की, इसी वजह से। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया। ओके जनाब, मार्केट में काफ़ी रिंग नेक और अलेक्जेंडर के पट्टे आए हुए हैं, सीजन चल रहा है। क्या प्राइस बोल रहे थे इसके? सिंगल इसके 20,000 रुपये। और ये रिंग नेक के पट्टे हैं जो, इसके क्या रेट बोल रहे हैं? जो कवर्ड है वो 6,000 का है, जो अनकवर्ड है वो 5,000 का। और ये जो पट्टे हैं इसके अलेक्जेंडर के, सिंगल पीस 15,000 रुपये का है। ठीक है जनाब। मार्केट में बहुत ज़्यादा जो है वो है ना अलेक्जेंडर के पट्टे और रिंग नेक ये लो सब आए हुए हैं। ओके जी, यहाँ पर थोड़े कवर्ड बच्चे हैं अलेक्जेंडर के। दिखाओ कौन सा 20,000 का है, दिखाओ बच्चा कौन सा 20,000 का है। ओके दोस्तों, ये लोकल ब्रीड है। सबसे पहले ये सवाल भाई ये लोकल ब्रीडर है। ये मैं एक बात अपनी बताएं, लोकल ब्रीड और पंजाब ब्रीड में मसला क्या आता है? मसला ये होता है जो लोकल जो होता है ना वो घर के निकले होते हैं, वो साइज़ का बड़ा होते हैं और कमज़ोर नहीं होंगे, पतले नहीं होंगे। और जो घर के निकले होते हैं ना लोकल, तो वो जो मोटे होते हैं, तंदुरुस्त होते हैं। और फिर फिट की मतलब होता है, वो लोग बेसन का पानी वानी पिला देते हैं, सीलेज खिला देते हैं। हम लोग सुप्रीम वाले की फिट कराते हैं, उसका बैग आता है 3500 रुपये का, उसमें 2 किलो का माल होता है उसके अंदर। ओके, एक नई थोड़ी ये पता चलिए बहरहाल। ओके दोस्त, मैंने ये सुना है कि पंजाब के जो बच्चे हैं वो यहाँ के सर्वाइव नहीं करते, वो मौसम वेदर चेंजिंग की वजह से जो मर जाते हैं। पंजाब का और मसला ये है ना, कराची की जो है वो सर्वाइव कर जाते हैं। पंजाब का बच्चा जो होता है ना वो हवा पानी से वजह से वो मर जाते हैं, वो रहते यही नहीं। मैं बात। बस वो रहते नहीं, मर जाते हैं, हवा पानी की वजह से मर जाते हैं, और वो ये- कमज़ोर हो जाते हैं, मर जाएंगे, खाना खाना छोड़ देंगे। मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा पंजाब का माल आया हुआ हाँ ये पंजाब का हवा, ये ज़्यादातर ये आंटी लेके आई है ज़्यादा। है। सॉरी, समझ नाम में आया, किसी आंटी का लेके आई है। नाम ना लें, मुझे नहीं मैं पता। बता रहा हूँ, आंटी लेके आई हैं, वो उनके पास है, वो भी तो हम लोग के बारे में बोलती रहती हैं। बहरहाल मैं ऐसी सी याद नहीं देता अपने तो वो चैनल के मेरे ऊपर। पास देखो वहाँ भी बच्चा पड़ा हुआ, वो भी मतलब वो है, तब घर के निकले हुए बच्चे हैं सब है, तो वो दुकान वाले को। हाँ, आपका सेटअप कहाँ पर है? मेरा ये कतरा साल देखा हुआ है, कतरा अस्पताल औरंगी टाउन में। औरंगजेब कतरा साल है, जो बनारसी मार्केट है ना, 7 नंबर पे। हाँ। 7 नंबर। उसके सामने नेशनल अस्पताल लगा, उसके पीछे हमारी वो है। कितने बर्ड्स लगे हैं आपके पास? सेटअप कितना लगा हुआ है? हमारे पास सेटअप लगा हुआ है, मतलब इसलिए हमारे पास जब 15 जोड़ा तो हमारी छत पे डले हुए हैं।
और 200 जोड़ा जो है ना मेरे दोस्त के घर है। वो कहाँ पर है? वो इधर है, ये देखा सैफी अस्पताल देखा, वैसे सैफी सैफी हॉस्पिटल बिल्कुल। हाँ, उसके पीछे साइड है। सैफी ब्लॉक वो जोगी मशीन की सिलाई की मशीन का वो कंपनी बहुत बड़ी उनके पास है। ठीक है जनाब। तो वो हमें भी माल देते हैं, जो हमें देते हैं तो वो भी उनको दे देते हैं, जो हमारे घर का ही मैं खुद बेचता हूँ। ठीक है। क्या प्राइस बोल रहे हैं आप इनके? भाई इसमें ना 20,000 का भी 19,000 का भी है बच्चा। फ़र्क क्या है? अब फर्क ये जो है ना, ये बड़ा बच्चा है ना, ये 20,000 रुपये का। ये बिल्कुल सेल्फ होने वाला है। हाँ, ये बस एक हफ्ते में ये सेल वो हो खाने लगेगा। ठीक और है। ये सब जो धूम ना- से अंदाजा हो रहा है ये 19,000 का है, 19,000 का। ये थोड़ा छोटा है उससे। हाँ, ये ठीक है। 19,000 अच्छा, मेल और फीमेल की पहचान बताएंगे आप? देखो ये जो है ना, ये जो ना मेल है, किस तरह से पता चले? ये देखो तो मैं बता रहा हूँ अभी। ये दो का बहुत ज़्यादा होता है। एक मेल और फीमेल दोनों आप हाथ में निकालें ताकि दोनों का फर्क सामने नजर आए। आपको समझ में आ जाएगा। देखो ये जो है ना, ये 100% मेल है ये तो जो आपने निकाला है। देखो ये जो ना, ये जो है ना, ये मादी है। ये मादी है। हाँ, ठीक है। मादी है। इसका सर देखो छोटा है, सर छोटा है। इसका सर देखो बड़ा है, इसका सर देखो बड़ा है। ये देखो। अच्छा, एक बात यहाँ पर ये कहूँगा, यहाँ पर दो बर्ड्स हैं तो पता चल रहा है एक सर छोटा है एक का बड़ा है। अगर सिंगल एक ही बर्ड्स हो हमारे पास तो क्या पता चलेगा कि ये मादी है या मेल है? तो ये जिसकी चोंच में थोड़ी सी बड़ी होगी, उठी होगी। किस तरफ से उठी होगी? ये देखो, ये ना ब्लैक कलर की होगी। ठीक है। ये ब्लैक है ना? हाँ, ये ब्लैक लाल शेड जो आ रहा है। और ये देखो रेड कलर की है, ये एक कलर की है। ठीक है। ये लाल है, लाइट है इसमें हाँ, कलर, ये लाइट ब्लैक है, ना, उसमें हाँ, डार्क थोड़ा शेड आ रहा ये है। मादी है। और ये रेड कलर की है ना, ये तो ये नर है। इसकी चोंच थोड़ी सी बड़ी भी है, इसकी चोंच साइज छोटी है। ठीक है। पिंक शेड में आ रही है और वो डार्क शेड में आ रही है। इसका सर तो छोटा भी साइज है। सर का साइज चोंच छोटा है। छोटी है इसकी। सही ठीक है। इसकी चोंच देखो बड़ी ये है। दोनों एक साथ हैं तो साफ वाज़ेह हो रहा है, लेकिन अगर एक होगा तो फिर मसला होगा। नहीं, कोई मसला नहीं होता। ठीक है। लेने वाले तो एक ही ले आते हैं, उनके पास पैसा नहीं होता तो एक ही ले आते हैं। नहीं, लेने वाले की बात नहीं कर रहा कि लेने वाले को समझ कैसे आएगा कि दोनों में डिफरेंस किस तरह समझ आएगा। बोलोगे ना मुझे, मतलब जो ठीक बोलोगे है। वो मिलेगा। आप बोलोगे मुझे मेल चाहिए, मेल है, फीमेल बोलोगे फीमेल मिल जाएगा। आप जो बोलोगे ना वो हम देंगे ना। चलो ठीक है हम अपनी जनाब। मर्जी से नहीं देंगे आपको। अब यहाँ पर भी पहाड़ी के पट्टे हैं। दोस्त कितने महीने के हैं ये? ये 2 महीने के। 2 महीने की तो नहीं है, थोड़े बड़े लग रहे हैं। नहीं 2 महीने 2 से 2.5 महीने के हैं। क्या प्राइस बोल रहे हैं इनके आप? ये प्राइस है इनके 15,000 रुपये फाइनल। 15,000 रुपये फाइनल। और इनके हो ओके, जाएंगे, और इनके जो छोटे छोटे हैं ये इनके क्या प्राइस है? इनके प्राइस फाइनल 13,000 रुपये। 13,000 रुपये इनके फाइनल प्राइस है। कराची का माल है कंफर्म? जी, कराची हमारे घर का माल है। पंजाब का तो नहीं है ये? ठीक है जनाब, माशाल्लाह से बहुत ही ज़्यादा जो है वो माल नज़र आ रहा है मार्केट के अंदर। ओके जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। दोस्त ये कौन सी है फ्रेंचेस? ये फ्लोरिडा ऑरेंज है, ऑरेंज क्या प्राइस बोल रहे हैं इसके? 1200 रुपये। रेट कैसे कम हुए हैं या ज़्यादा हुए हैं, क्या चल रहा है फ्रेंचेस के? रेट तो बिल्कुल गिरे ही हुए समझ लो। खत्म हो गई है फ्रेंचेस। हाँ, मार्केट बिल्कुल गिर गई। और रिसेंटली कुछ सुना था कि फ्रेंचेस दोबारा ऊपर जा रही है क्योंकि मौसम थोड़ा सा चेंज हो रहा था। फरवरी के अंदर मैंने सुना था कि थोड़ी फ्रेंचेस लगता है आपको? जैसी मार्केट चल रही है इस हिसाब से तो बढ़ने के चांसेस तो नहीं नजर आ रहे। नहीं, मार्केट तो बहुत बुरा हाल है मार्केट का। आप तो छोड़ दें आप, लेकिन कुछ डिमांड वगैरह ऐसी है कि फ्रेंचेस नज़र आ रही हूँ कि इसके रेट ऊपर जा रहे हैं या नहीं जा रहे? मुश्किल है, अंडर साइज वगैरह के और किंग के तो थोड़े बहुत रेट ऊपर जा रहे थे, लेकिन जिस तरह मार्केट चल रही है ना इस लेने वाला में लेने वाला कोई नहीं। कहाँ बिकेंगे, कौन लेगा, किस तरह से होगा, तो कोई अच्छी चीज की वैरायटी बिल्कुल गिरती जा रही खत्म हो गई है बिल्कुल। ये मार्केट ना लगने से वैसे जो जिन लोगों ने पैसा लगाया हुआ था, इन्वेस्टमेंट करी हुई थी, उन्हें बेचने का भी जो है सिर्फ जाल वाले को, जाल वाले के रेट जो होते हैं वो है। जाल वाले तो ऐसे रेट लगा लगाने के पूरे नहीं होते और बहुत सारी चीज़ें वो लेते नहीं है। सिलेक्टेड चीज़ें होती हैं जो वो ले रहे हैं, इस वजह से जो है वो बहुत सारे लोगों ने चीज़ें फ्रेंचेस से बहुत सारे लोगों ने ख़त्म ही कर दी हैं। ठीक है जनाब, आप इसके रेट बोलें 1200 रुपये। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ओके, थैंक यू सर। ओके दोस्त, ये मेल है? जी, क्या रेट बोले इसके? ये 12,000 का जोड़ा है, फाइनल 10,000 का दे रहा हूँ। इसकी फीमेल का है? ये फीमेल जो है इस कलर में है। फाइनल क्या रेट बोल रहे हैं आप? फाइनल ऐसे 12,000 रुपये का है, 10,000 एक मिनट, हार्ट अटैक। तो बहुत ही आउट क्लास हेड का कलर लग रहा है। द- 10,000 का पेयर बोल रहे हैं आप? जी। और सिंगल जो मेल है वो कितने का है? सिंगल आप ये वाला लोगे 8,000 रुपये का, 7,000 रुपये का हो जाएगा। ठीक है जनाब। ओके जी, आपको रेट बताते हैं जाल के। 10,000 की जाल के रेट क्या आते हैं बजरी के? छोटा बड़ा? बड़ा 450 है, पट्टा 300 है। और फिशर पट्टा बड़ा? फिशर का पट्टा 1100 रुपये का, बड़ा 1200। लोटिनो?
लुडिनो 2200 क्रीम कॉकटेल और ग्रे कॉकटेल। करीम कोकटल बड़ा 3000 रुपये, पट्टा 2000 रुपये, बिलू बिलू 1800 रुपये, और लबर्ड्स, कलर लबर्ड्स और ग्रीन कलर लब्बट 2000 रुपये, 2200 रुपये, और पट्टे पट्टे 1100 1200। 1100-1200 रुपये। और डब वगैरह और जावा वगैरह का क्या है? जावा होम जावा चल रही है स्टेम्बे 4000 रुपये, 4500, 5000 रुपये। जाल के रेट, हाँ नहीं वैसे बिक्री है ठीक है। और ग्रे जावा और वाइट जावा 2000 रुपये। ठीक है जनाब। और फ्रेंचेस से क्या सीन है? फ्रेंचेस ले रहे हैं नहीं ले रहे? पिंची 400 रुपये, कॉमन फ्रेंचेस, ब्लैक चेक सब एक ही रेट है? 400 रुपये। सबके एक ही रेट हो गए। ठीक है जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया। ओके जी, वीडियो का एंड करते हैं। और आज सबसे ज़्यादा मार्केट में बर्ड्स नज़र आए वो अलेक्जेंडर के पट्टे बहुत ज़्यादा, रिंग नेक काफ़ी नज़र आए। मार्केट बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है, बहुत ज़्यादा लोग परेशान हैं, बहुत लोगों की इन्वेस्टमेंट जो है वो तबाह हो रही है। इस तरह से जो है वो मार्केट बहुत ही बुरी हो गई है, तो मार्केट के वो रेट भी नहीं मिले। इस वक्त जो है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब रही, शुरू में बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब रही थोड़ी, लेकिन आखिर में जो है वो लगने दी मार्केट। और जो मार्केट से शॉर्ट थी वो आज जावा बिल्कुल मार्केट से शॉर्ट है, सारे कलर और डब बिल्कुल शॉर्ट है। फोको एग्जीबिशन और सबसे ज़्यादा जो नज़र आने वाली बर्ड्स थे वो लुडिनो के पट्टे नज़र आए, कॉकटेल नज़र आए, और रिंग नेक और अलेक्जेंडर में दो किस्म के हैं, एक लोकल और एक पंजाब का माल। तो उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। लाजमी कमेंट्स करें, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।